हेलो भाई, तो कैसे आप सब लोगों को बताने वाला हूँ यूट्यूब की कुछ ऐसी गलतियाँ कि वीडियो में ज़रूर करते होगे और इन गलतियों की वजह से आपका चैनल फ्रीज हो चुका है और आपको पता भी नहीं लग रहा है। भाई अगर आपकी वीडियो खाली जैसे आपके हर वीडियो पे 50 व्यूज़ आते हैं तो हर वीडियो में 50 ही आ रहे, इससे ज़्यादा नहीं आ रहे, तो समझो आपका चैनल फ्रीज हो चुका है। और इसके कारण जो भाई आप इनमें से एक कारण अपना ज़रूर अपनाते होगे। तो भाई पहला कारण है कि डिस्क्रिप्शन में भाई आप लंबे टेक्स्ट ठोक देते होगे जो आपके वीडियो के बिल्कुल भी रिलेटेड है ही नहीं। आपकी वीडियो माने के चलो किसी गेमिंग पे है और आप उसमें टेक्स्ट ठोके जा रहे हो कि हरियाणवी सॉन्ग और न्यू सॉन्ग, ये सब भाई फालतू के टेक्स्ट मत ठोका करो। ओनली वीडियोज़ में उसी वीडियो के रिलेटेड टेक्स्ट लगाओ जिस वीडियो पे आपका जो कंटेंट है वीडियो का यूट्यूब का। तो भाई हमेशा टैग और डिस्क्रिप्शन में हमेशा वो ही लिखो जो आपकी वीडियो है, ठीक है भाई। पहली गलती तो भाई ये है जो आप लोग करते होगे। और भाई दूसरी गलती, वीडियो का थंबनेल। अगर आपने अपना थंबनेल लगा रखा है जैसे गेमिंग का और आप उस वीडियो में गेमिंग के बजाय बिल्कुल उसका अपोजिट दिखा रहे हो तो भाई आपका चैनल इससे भी फ्रीज हो जाएगा। आपके चैनल को यूट्यूब स्ट्राइक भी कर सकता है। यदि आपका चैनल मोनेटाइजेशन में आ गया तो आपका मोनेटाइज वो डिसलाइन भी कर देगा, डिलीट कर देगा आपको मोनेटाइज। भाई जो थंबनेल लगाओ वीडियो के हिसाब से लगाओ, जो आपने वीडियो बनाई है बिल्कुल वही उसके अकॉर्डिंग थंबनेल बनाओ, क्रिएटिव थंबनेल बनाओ पर उसी के अकॉर्डिंग बनाओ। भाई ये गलती भी कभी मत करना। और भाई तीसरी गलती है कॉपी। किसी भी बंदे की कॉपी मत करा करो। यदि आज तुम उसकी कॉपी कर रहे हो, आज आपकी वीडियो वायरल हो रही है तो भाई कल को वो बंदा स्ट्राइक ऐसी मारेगा और यूट्यूब भी आपका चैनल बिल्कुल डिलीट हो जाएगा। यदि आप सोच रहे हो कि मेरे पे तो कोई कॉपीराइट आई नहीं, पर आने वाले टाइम में कॉपीराइट जरूर आएगा, जरूर, बिल्कुल 100%। यदि यूट्यूब कहता है कि हाँ आप उसकी वीडियो यूज़ कर सकते हो और भाई यूट्यूब कहता भी है, और उस वीडियो में 80% आपका हाथ होना चाहिए जिसमें आपने उसके ओवर करा हो, उसके ऊपर कुछ काम करा हो उस वीडियो के ऊपर। भाई आपने उसमें ओवर वॉइस करी हो, एडिटिंग करी हो, उसकी ग्राफिक्स, मतलब आपने कुछ भी करा हो पर 80% उस वीडियो में अलग से फिर आपका योगदान भी होना चाहिए। ये नहीं आपने उधर से डाउनलोड करा, अपना नाम लिख दिया, चैनल का नाम लिख दिया, थोड़ा सा बैकग्राउंड बदल दिया, म्यूजिक बदल दिया और भाई आपकी वीडियो वायरल और कुछ नहीं होगा, पैसे आने चालू हो जाएंगे। भाई ये गलती कभी मत करना, नहीं तो आपका चैनल फ्रीज होएगा और आपकी वीडियोस भी कभी ना कभी भी ज़िंदगी में आपकी वायरल नहीं हो पाएगी। बेशक आप कितनी भी अच्छी एडिटिंग कर लो, कितने अच्छे थंबनेल बना लो, सारे टैग लिख लो, पर भाई एक बार ये गलती तुमने स्टार्ट कर दी तो भाई कभी भी वीडियो में ऐसी गलती मत करना। और भाई चौथी गलती है, अपनी वीडियो को अपने आप लाइक मत करो, उसको ना ही तुम देखो। इससे यूट्यूब समझ जाता है कि ये बंदा खुद अपनी वीडियो को देख रहा है, खुद ही लाइक कर रहा है, ऑडियंस के लिए इसने बनाई थी पर ये तो खुद ही इसका यूज़ कर रहा है। तो भाई वीडियो को हमेशा ऑडियंस पे जाने दो, बेशक उस पर कम ही लाइक आए पर सारी लाइक आपके ऑडियंस की होनी चाहिए। ये भी भाई यूट्यूब इसका भी पूरा ध्यान रखता है कि आप अपनी वीडियो को खुद बिल्कुल वॉच तो नहीं कर रहे। तो भाई वीडियो को पब्लिक करके बस उसको छोड़ देना है, चाहे उस पर 50 व्यूज़ आए, चाहे उस पर 50 लाख, आपको उस वीडियो को नहीं दोबारा देखना है। हाँ एक बार तो आप उस वीडियो को देख भी सकते हैं पर बार बार भाई आपको वीडियो देखोगे तो यूट्यूब समझ जाएगा। और अपना चैनल सर्च मत करना अपने ही फ़ोन में, आप दूसरे फ़ोन में कर सकते हैं, इससे भी यूट्यूब समझ जाता है। भाई ये गलती भी कभी मत करना। जो नए क्रिएटर्स होते हैं वो दूसरे के फ़ोन में जाके अपने चैनल्स को सब भाई कुछ भी करो पर अपने फ़ोन में कभी ना ही उसे वीडियो को लाइव करो, अपनी वीडियो को, ना ही अपनी वीडियो पर खुद ही अपने फ़ोन से कमेंट करो, ना ही खुद अपनी वीडियो को देखो, क्योंकि भाई आपने तो वो बनाई है किसी और के लिए, तो उसे किसी और पे जाने दो। तो भाई ये गलती भी बहुत सारे क्रिएटर्स करते हैं, भाई इसको भी मत करना। बेशक भाई मैं आप सोच रहे होगे कि भाई ये तो खुद नया क्रिएटर है, भाई मैं ये गलती अभी मैंने यूट्यूब चालू करा, मैं खुद ये गलती करके देख चुका हूँ, मेरे साथ हो चुका है। भाई मैं भी नहीं करता, मैं खुद अपनी वीडियो नहीं देखता, ना मैं करता। और भाई पांचवी गलती है कि आपने अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया। भाई वीडियो अच्छी लगी तो वीडियो को लाइक करें, चैनल को सब्सक्राइब करें। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए।